हेलो एवरीवन। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही ताकतवर, शक्तिवर्धक, इम्यूनिटी से भरपूर, बहुत ही अमेजिंग से रेसिपी जिसको हर कोई अपने घर पे आसानी से बना सकता है। बहुत ही इजी है और स्वादिष्ट है, टेस्टी है और हेल्दी भी होगी। बेसन की बर्फ़ी से भी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट ये खाने में तो अच्छी होती ही है। साथ में सर्दी लगी हुई हो, आपको सर दर्द हो, कमर दर्द हो, घुटनों का दर्द हो या आप वीकनेस महसूस करते हो तो इससे आपको खूब सारी एनर्जी भी मिलेगी। इसके अंदर हमने दो ऐसी चीज़ों का यूज किया है जो आपके आंखों की रोशनी को बढ़ाएगा, कमर दर्द को कम करेगा और घुटनों के दर्द को भी राहत मिलेगी। इसके लिए मैंने लिया है ताज़ा गेहूँ और गेहूं का दरदरा सा आटा इस तरह से हम घर पर पीस करके तैयार करेंगे। गेहूं को मैंने धो करके लिया है। धोए हुए गेहूं जो होते हैं ना, पेट के लिए बहुत ही ठंडक प्रदान करते हैं। और ये देख सकते हैं आप, चापड़ वाला ये दरदरा सा आटा मैंने पीस करके छान करके तैयार कर लिया है। तो जितनी क्वांटिटी में आप बनाना चाहें बना सकते हैं। इसके बाद मैंने ये लिया है खोपरा यानी नारियल। ये भी मैं घर पे ही तैयार कर रही हूँ, तो इसके भी मैंने छिलके नहीं हटाए हैं क्योंकि इसके छिलके में भी भरपूर कैल्शियम, विटामिन्स, मिनरल्स होते हैं। इसलिए मैंने छिलके सहित ही नारियल को यूज किया है। अभी ग्रेटर से आप नारियल को ग्रेट कर लीजिए और दूसरी तरफ मैं गोंद फ्राई कर रही हूँ। गोंद को अगर नियमित रूप से सेवन करते हैं तो इससे हमारी हड्डियाँ मजबूत होती है, क्योंकि गोंद में कैल्शियम, मैग्नीशियम और ज़रूरी मिनरल्स होते हैं जो हड्डियों को मजबूत करते हैं। और गोंद में पानी में घुलने वाला गुण भी होता है जिससे वह आंतों को फ़ायदा पहुंचाता है और यह आंतों को ठंडक भी प्रदान करता है। और पेट की समस्याएं जैसे कब्ज है, दस्त है, आईबीएस को कंट्रोल करने में भी मदद करता है। तो मैंने गोंद को फ्राई करके रख लिया है और ये आटा देख सकते हो आप, ये मैंने दरदरा सा पीस करके तैयार कर लिया है। तो ये मैंने लिया है आधा केजी आटा। अब आपको लेना है 2 बड़े चम्मच घी। तो ये देख सकते हैं आप, मैंने 2 जैसे एकदम से बड़े चम्मच नहीं लिए हैं। ज़्यादा घी की इसमें ज़रूरत नहीं होगी, बहुत ही कम घी लगेगा। और इस तरह से आपको इस दरदरे से आटे को कढ़ाई में डाल करके थोड़ा सा घी डाल करके और सेकना है। तो हल्के एकदम स्लो फ्लेम पे हम इसको अच्छा सा सेक करके तैयार करेंगे। लगभग मैं इसे 10 मिनट तक एकदम स्लो फ्लेम पे सेक करके तैयार करूँगी। इससे आटा अच्छे से सिक जाएगा और जो आपकी बर्फ़ी या जो आपका गोंद पाक बनेगा वो बहुत ही बढ़िया बनेगा। भयंकर से भयंकर सर्दी लगी हुई है हो ना, तो भी आप इस बर्फ़ी को, गोंद पाक को खाएंगे तो आपकी सर्दी तुरंत ही पक जाएगी और आपको बिल्कुल भी आंखों में जो जलन होती है, जो सांस लेने में जो दिक्कत हो जाती है, वो सब आप उससे राहत पा सकेंगे। तो आप इस बर्फ़ी को घर पे बना सकते हैं। ये बहुत ही कारगर होती है सर्दियों में ख़ास तौर से। दूसरी तरफ मैं शुगर सिरप बना लेती हूँ। तो मैंने आधा केजी आटे के अकॉर्डिंग आधा केजी शुगर ली है और शुगर डूब जाए उतना पानी डाल दिया है। अब एक तार की हमें चाशनी बना करके प्रिपेयर करना है। तो जैसे शुगर मेल्ट हो जाएगी और चाशनी में पर कन्वर्ट होने लगेगी तो हम इसका तार चेक कर लेंगे। एक तार जब हो जाए तो गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और चाशनी को साइड में रखे रहने देंगे। अब इस तरफ हमारा आटा भी अच्छे से सीख गया है, आप देख सकते हो एकदम हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन कलर हो गया। मैंने इसको 10 मिनट तक कंटिन्यूसली चलाते हुए सेक लिया था। अब मैं इसके अंदर थोड़े ड्राई फ्रूट्स डाल देती हूँ। ये ज़रूरी नहीं है, आप स्किप भी कर सकते हो। काली मिर्च बहुत ज़रूरी है इसके अंदर। काली मिर्च डालेंगे तो आपकी जो ये बर्फ़ी बनेगी, ये जो औषधि बनेगी, ये बहुत ही कारगर होगी सर्दियों के लिए। आप चाहे तो इसके अंदर जो सौंठ होती है ना, उसका पाउडर भी डाल सकते हैं। थोड़ी सी क्वांटिटी में आप सौंठ का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी सर्दी में बहुत ही आराम मिलता है। तो ड्राई फ्रूट्स को भी मैंने इसके साथ में ही रोस्ट कर लिया है और काली मिर्च भी थोड़ी रोस्ट हो जाएगी। अब मैं बताती हूँ आपको काली मिर्च के फ़ायदे, क्योंकि काली मिर्च जो होती है ना, वो इस बर्फ़ी में बहुत ज़्यादा काम करती हैं। काली मिर्च हमारी इम्यूनिटी को मजबूत करती है और मानसून के दौरान जो हमें सर्दी लग जाती है, कमज़ोरी आ जाती है, तो उससे हमें राहत मिलती है। क्योंकि जो हवा होती है उसमें हानिकारक बैक्टीरिया होते हैं
और इससे हमें बहुत ही जल्दी सर्दी खांसी लग जाती है। ये हमारे पोषक तत्वों के अवशोषण को भी बढ़ाती है, काली मिर्च होती है वो, और पाचन के लिए भी बहुत बढ़िया होती है। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ वो ग्रेट किया हुआ कोकोनट का, इसको भी 1 से 2 मिनट के लिए साथ में ही थोड़ा सा सेक लेते हैं। इससे क्या होता है कि इसके अंदर से कच्चापन निकल जाता है। तो कोकोनट जो मैंने घस कर के तैयार किया था ग्रेट करके, वो भी मैंने इसके अंदर डाल दिया। तो अब देखिए सारे इंग्रेडिएंट्स तैयार हैं। तो इसके अंदर हम गोंद भी इसके अंदर मिक्स कर लेंगे, और आप चाहे तो थोड़ा मावा भी, जो घर पे तैयार किया हुआ दूध का मावा होता है, वो भी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हो, मिक्स कर सकते हो। अब मैं आपको थोड़ी सी चाशनी दिखा रही हूँ, क्योंकि मैंने उस टाइम भी गैस का फ्लेम बंद कर दिया था जब शुगर मेल्ट हो गई थी। मैंने सोचा कि अब मैं आपको चाशनी का तार ज़रूर दिखाऊंगी, तो इसलिए अब ये चाशनी प्रिपेयर हो रही है। तो आप इसका तार भी देख सकते हो। मैं आपको गैस का फ्लेम स्लो करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए, एक तार की जो चाशनी है वो अच्छे से बन रही है, यानी तार अच्छे से आ रहा है, मतलब चाशनी अच्छे से तैयार हो गई है। दूसरी तरफ सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और ये मैं डाल रही हूँ खसखस। खसखस भी बहुत अच्छी होती है, पेट को ठंडक प्रदान करती है। तो खसखस डालना भी ना भूले। 1 चम्मच सौंठ का पाउडर भी आप इसके अंदर डाल दें। तो 2 चम्मच मैंने खसखस के दाने इसके अंदर डाल दिए हैं, और 1 चम्मच सौंठ का पाउडर भी डाल दिया। सौंठ का पाउडर मैं आपको दिखाना भूल गई थी, तो वो आप ज़रूर डाल दीजिएगा। और जो मैंने गोंद फ्राई किया था वो भी मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसको कूट करके पीस करके भी डाल सकते हो, और थोड़े से मैंने पिस्ता भी यहाँ पे डाल दिए हैं। सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स करेंगे, और मिक्स करने के बाद इसी के अंदर आप जो है ना चाशनी डाल सकते हो, या फिर आप कोई पतीले में डाल करके भी चाशनी डाल सकते हो। तो मैं थोड़ा थोड़ा करके इसके अंदर चाशनी डालूंगी। आप चाहे तो इसको गोंद पाक को ऐसे ही रख सकते हो, चाहे तो आप इसको जमा करके बर्फ़ी के रूप में भी इसकी कटिंग कर सकते हो। तो मैंने इसको चाशनी में नहीं डाला, बल्कि चाशनी को इसके ऊपर डाल रही हूँ, क्योंकि ये गोंद पाक बनने जा रहा है इसलिए। और गोंद भी आपका साबुत इससे रह जाएगा। अगर आप चाशनी में डाल करके चलाएंगे तो वो क्या, गोंद जो है ना टूट जाता है। अगर आपको दानेदार गोंद चाहिए तो आप इसको ऐसे ही मिक्स करें, और अगर आपको गोंद कूट करके डालना एकदम जैसे पाउडर की तरह, तो आप वैसे भी चाशनी में डाल करके इसको मिक्स कर सकते हो। तो जैसे भी आपको अच्छा लगे वैसे आप इसको चाशनी में मिक्स कर लें। देख सकते हैं कितना प्यारा तो कलर आया है, और कितनी बढ़िया सी हमारी गोंद पाक बन करके रेडी हुई है। तो थोड़ा थोड़ा करके हम सारा जो है ना चाशनी इसके अंदर डाल देंगे, और जब ये थोड़ी सी ठंडी हो जाएगी तो हम इसको जमने के लिए एक प्लेट के अंदर डाल लेंगे। तो दोस्तों, आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये मैंने ट्रे तैयार कर लिया है, और सारी चाशनी मिला करके थोड़ी सी बैटर को ठंडा भी कर लिया है। आप देख सकते हो ये गोंद पाक कितना बढ़िया तैयार हुआ है। आप इसको ऐसे भी रखेंगे तो ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, और महीनों तक आप इसको यूज़ भी कर सकते हो। और मैं इसकी जो बर्फ़ी के रूप में कटिंग कर लेती हूँ, ताकि है ना किसी भी बर्तन में, कंटेनर में रखने में हमें दिक्कत नहीं होगी। तो इस तरह से आप जो ट्रे होती है ना उसमें डाल करके भी ऐसे सेट कर ले। देखिए थोड़े से घी के अंदर भी ये कितनी बढ़िया बन करके तैयार हुई है, और बहुत ही फ़ायदेमंद भी है। जब ये थोड़ी ठंडी हो जाए तो आप इसकी कटिंग कर सकते हैं। तो मैं इसकी कटिंग कर लूँगी जब ये ठंडी हो जाएगी। तो मैंने ओवरनाइट इसको रख दिया था, और ओवरनाइट रखने के बाद आप देख सकते हो कितनी बढ़िया सी सेट हो चुकी है। तो ये हमारी गोंद पाक देखिए तैयार है। एक पीस मैं आपको तोड़ करके भी दिखाती हूँ। देखिए कितनी सॉफ्ट बनी है, बहुत ही कम घी में बनने वाली, नॉर्मल गेहूं से बनने वाली बहुत ही स्वादिष्ट हेल्दी मिठाई।